बुलडोजर चलाते हैं और राम मंदिर पर वोट मांग लेते हैं। बस यही बोल रहे हैं। ऐसा है, मंदिर का मुद्दा तो खत्म हो गया और कोर्ट का फैसला है, सबको स्वागत करना चाहिए। और श्री राम जो है वो खाली सनातन धर्म के लोगों के नहीं है, हमारे भी पूर्वज हैं, हम श्री राम के वंशज हैं। हर हिंदुस्तानी, हर हिंदुस्तान में रहने वाला जो असली हिंदुस्तानी है वो श्री राम का वंशज है, समझिए। हमें हमारे देश में ऐसे ही मुसलमान चाहिए, जो भी मुसलमान भाई जय श्री राम बोलेंगे उन्हें हम अपना भाई बोलेंगे, और जो मुसलमान जय श्री राम नहीं बोलेंगे उन दोगलों को हम धीरे धीरे बाहर निकालेंगे। जय श्री राम।